बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो फ्रेंड, क्या हाल चाल है? उम्मीद है खीस होंगे। आज हम आपके लिए आए हैं G5 डिस्को। ये पहले भी आया था, अभी भी फिर लॉन्च कर दिया गया है। इसमें ये है खास बात हुई, ये 21 लाइट्स, ये साइड वाली, ये देखिए, ये इसकी लाइट्स और बिग स्पीकर है। इसका ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग है, रिजेक्टेड टर्न लॉन्ग कलर। इसका नाम है G5 डिस्को। इसी नाम से ये लॉन्च किया कर दिया गया। तो ये इसमें ये कलर है गोल्डन ब्लैक, और एक इसमें आता है सिल्वर कलर, वो नहीं, ये भी पास। ये इसके 3 एमएच बैटरी, MP3 वीडियो प्लेयर, FM रेडियो, कॉल रिकॉर्डिंग, स्मार्ट लाइट, 2.4 इंच डिस्प्ले है इसका। चलो इसको हम अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। चलो, ये इसका रैपर उतारा। अब ये कंपनी की जो लगी है स्टैम्प वगैरह, ये भी उतारते हैं। चलें, ये वो ये वारंटी कार्ड G5 वालों का जो होता है। और ये मोबाइल है। पहले इसकी अनबॉक्सिंग देखते हैं क्या क्या इसमें। ये बैटरी है इसकी, ये चार्जर, और कुछ भी नहीं है इसमें। हैंड फ्री भी नहीं है इसमें। चले, ये देख, ये देखें G5 स्टाइल। ये है इसकी सबसे बढ़िया, ये लाइटिंग लगी है 21 किस लाइट है इसकी। ये भी अभी आपको दिखाएंगे हम, यूज़ जब बैटरी इंटर करेंगे ना, चला के दिखाएंगे। ये है वो नॉर्मल वाला चार्जिंग जैक, 3.5 mm जैक। ये माइक के साथ में, ये ऊपर LED लाइट है, और साइड में कुछ भी नहीं है। ये है 21, डिज़ाइन बहुत ही यूनिक है। फिर देखे, एक ये सिम है, ये सिम है, ये मेमोरी कार्ड है। बैटरी काफ़ी अच्छी है इसकी। ये देखें, 3 एमएच बैटरी है इसकी। चलें ऑन करते हैं इसको। ये पहले ये जिसके लिए ओपन किया, ये दिखा, ये देख, ये फिर ये देख, ये लाइट ज़्यादा होगी, ये बटन लगा हुआ, ये कम हो गई, ये हो गई। 3 ऑप्शन है इसमें। अगर ये देखें तो ये इसमें, ये देखें, ये भी लाइट नज़र आएगी आपको, पट्टी लाइट। ये देख, ये भी ऐसा है। चलो इसके अंदर की बात देखते हैं क्या क्या। वन गेम है, एक ही गेम है जो दूसरे मोबाइल में आती है, जो कैमरास का। ये देखे कैमरा, कैमरा बिल्कुल नॉर्मल है इसका, फुल नॉर्मल। सेटिंग, फोन सेटिंग, डिस्प्ले, ये भी है। ये तो आपको ऑन करके दिखाई नहीं है। ये देख, ये ऊपर भी है लाइट, इस ये LED टॉर्च लाइट लगी हुई है। ये देख, बंद हो गई। डिज़ाइन काफ़ी स्लिम बनाया उन्होंने G5 वालों ने। ये देख, बिल्कुल सिंपल डिज़ाइन है। ये देख, कीपैड भी अच्छे है ऐसे, जिसको नाम से ये मशहूर है ये मोबाइल। अच्छा, ये कैमरा एक लगाया हुआ, वैसे ठीक है। बैट टाइम भी इसका 5 से 6 दिन निकाल जाता है। ऑडियो वीडियो प्लेयर, ऑडियो वीडियो म्यूजिक वगैरह भी आप इसमें चला सकते हैं। ये देख, FM रेडियो, साउंड रिकॉर्डर,
ये गैलरी भी है इसमें, ये देखिए माई फाइल भी है, ये सब फीचर इसमें दे दिए गए हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो आप मुझे सब्सक्राइब और लाइक बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको नई वीडियो में कोई नई अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके। वेलकम तक, ओके बाय, शुक्रिया।